बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रेडियोटेक चैनल और ये वीडियो 12 वोल्ट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर के रिलेटेड है। ये पार्ट 2 है। फर्स्ट पार्ट में हमने एक इलेक्ट्रिक हीटर बनाया था जिसकी एम्पेयर रेटिंग ज़्यादा थी, लिहाजा हमने ओहम लॉ को सामने रखते हुए अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक ऐसी कैलकुलेशन की है जिससे हम 200 वाट का इलेक्ट्रिक हीटर बना रहे हैं। ये इलेक्ट्रिक हीटर तकरीबन 16 एम्पेयर करंट ड्रा कर रहा होगा। ये 12 वोल्ट से ऑपरेट होगा। इस इलेक्ट्रिक हीटर की कंस्ट्रक्शन में हम एक ऐसा मटेरियल यूज़ करेंगे जिसकी रेजिस्टेंस तकरीबन 1 ओहम होगी या 1 ओहम से थोड़ी सी कम होगी। पिछले वीडियो में हमने जो इलेक्ट्रिक हीटर यूज़ किया था उसकी एम्पेयर रेटिंग ज़्यादा थी, उसकी रेजिस्टेंस कम थी, जिसकी वजह से उसकी वाटेज ज़्यादा थी। वो ज़्यादा करंट ड्रा कर रहा था, 20 एम्पेयर से उसकी करंट रेटिंग ज़्यादा थी। लिहाजा हम कोशिश करेंगे कि हम एक ऐसा हीटर बनाएं जिसकी एम्पेयर रेटिंग न बहुत ज़्यादा हो और न ही बहुत कम हो, ताकि ये हमें काम भी दे सके और ये बैटरी भी जल्दी डिस्चार्ज ना करे। तो ये 200 वाट का इलेक्ट्रिक हीटर हम बना रहे हैं। मैंने जो कैलकुलेशन की है, तो अगर 200 वाट का हीटर हम यूज़ करें और 12 वोल्ट सप्लाई हम उसे दें तो हमारे पास तकरीबन 16.5 या 16.6 एम्पेयर ये ड्रा करेगा। तो इस चीज़ के लिए हमें चाहिए होगा कि हम जो स्प्रिंग यूज़ करेंगे, वायर यूज़ करेंगे, उसकी रेजिस्टेंस कितनी होगी, उसको हम जब कैलकुलेट करते हैं तो वो 0.73 ओहम या 0.8 ओहम हम रखेंगे। अब ये स्प्रिंग जो मैं यूज़ करने लगा हूँ ये 220 वोल्ट के लिए यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पर मैं सिर्फ चेक करूँगा कि इसको मैं यूज़ कर सकता हूँ कि नहीं। लिहाजा इसकी रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, इसको मैं रिजेक्ट कर देता हूँ। मैं ये दूसरा वायर जो है ये भी एक हीटर का स्प्रिंग है। इसके जब मैं रेजिस्टेंस चेक करता हूं तो इसके रेजिस्टेंस बहुत कम है, लिहाजा मैं इसे यूज़ करने लगा हूं और उसको देखता हूं कि ये हमें काम दे सकता है या नहीं दे सकता। इस वायर की जब मैं रेजिस्टेंस चेक करता हूं तो ये तकरीबन 0.8-0.9 ओहम है और मैं उम्मीद करता हूं कि ये हमारे काम आ सकेगा। यहाँ से मैं इसको इस फार्म में लेके आया हूँ और जब इसकी रेजिस्टेंस दोबारा से मैं चेक करता हूँ तो ये 0.9 ओहम यानी 1 ओहम है। अब हमारे पास जो इनपुट है वो 13 वोल्ट डीसी है। ये मैं बैटरी यूज़ कर रहा हूँ, बैटरी के साथ सोलर भी लगे हुए हैं। यहाँ पे तकरीबन 1 लीटर का पानी मैं यूज़ करने लगा हूँ और ये आप देखिए, टाइम भी नोट कीजिए और इसका टेम्परेचर भी नोट कीजिएगा। पानी का टेम्परेचर 24 है और ये 12 बजे का टाइम है। एम्पेयर मीटर पर अगर हम देखें तो इस पर 16 एम्पेयर करंट ड्रा हो रहा है। वीडियो को मैंने थोड़ा सा फास्ट किया हुआ है और इसमें से कुछ पार्ट निकाले भी हैं, स्किप किया हुआ है ताकि आपका ज़्यादा टाइम में न ले सकूं। मार्केट में 12 वोल्ट से ऑपरेट होने वाले जो इलेक्ट्रिक हीटर अवेलेबल थे उनको कंपनी ने वापस ले लिया क्योंकि उनकी कंप्लेंट बहुत ज़्यादा आ रही थी, वो सही तरह काम नहीं कर रहे थे। अब यहाँ पे 12:15 बजे हैं, मैं एक एग रख लेता हूँ और फिर इसको देखते हैं। ये तकरीबन 20 मिनट से ज़्यादा टाइम लगेगा, उसके बाद हम उसे चेक करेंगे। यहाँ पे जो थर्मामीटर या टेम्परेचर मीटर मैं यूज़ कर रहा हूँ इसकी मैक्सिमम रेंज 70 है। अगर पानी का टेम्परेचर 70 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ भी जाए उसके बावजूद इस पे 70 ही डिस्प्ले होगा, क्योंकि इसके मैनुअल में लिखा हुआ है कि इसकी मैक्सिमम रेंज 70 डिग्री सेंटीग्रेड है और ये 70 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर मैयर नहीं करेगा। तो अभी देखते हैं कि अंडा तकरीबन उबल गया होगा। थोड़ा सा टाइम और इसको दे देते हैं और फिर इसे चेक करते हैं। तो ये 12:38 हो चुके हैं और मैं इसको रोटेट करता हूँ, इसको घुमाता हूँ। अगर ये सही तरह घूम रहा है इसका मतलब है कि ये बॉयल हो चुका है। तो दोस्तों ये एक ट्रायल था, ये पार्ट 2 था। थर्ड पार्ट में मैं एक और चीज़ को यूज़ करूँगा और इससे बेस्ट कोशिश करूँगा कि एक अच्छा सा इलेक्ट्रिक हीटर जो पानी गर्म करने के लिए हम यूज़ कर सके उसे बनाऊँगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा, अपनी राय का इजहार कीजिएगा। अगर आप कोई सजेशन देना चाहें तो मुझे कमेंट्स में वो सजेशन दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।